लखनऊ से खबर है। कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप पर उत्तर प्रदेश में भी रोक। कफ सिरप के आयात निर्यात पर पूरी तरह से रोक लगाई गई है। टेस्टिंग संस्थानों में दवा की सैंपलिंग के निर्देश दिए गए। संस्थानों से कफ सिरप के लिए जाएंगे सैंपल। लखनऊ की लेबोरेटरी में इसकी जांच होगी। प्रदेश के सभी ड्रग इंस्पेक्टर्स को निर्देश जारी किए गए हैं। औषधि विभाग की ओर से आदेश जारी किया गया है। डिप्टी सीएम और स्वास्थ्य मंत्री ब्रजेश पाठक प्रयागराज पहुंचे। ब्रजेश पाठक ने प्रयागराज के मेडिकल कॉलेज के इमरजेंसी वार्ड का निरीक्षण किया। मरीजों से बातचीत की, स्वास्थ्य व्यवस्था का हाल जाना, डॉक्टरों से भी बातचीत की। निरीक्षण के बाद ब्रजेश पाठक ने कहा कि बेड और संस्थान बढ़ाए जाएंगे। मेडिकल कॉलेज बेहतर चिकित्सा केंद्र बनेगा। प्रयागराज में मेडिकल कॉलेज के इमरजेंसी वार्ड का हमने निरीक्षण किया है। अभी हम बैठक भी करेंगे। प्रयागराज में अच्छी से अच्छी चिकित्सा सुविधाएं उपलब्ध हों सभी लोगों को, उसके लिए इंतजाम किए जा रहे हैं। इस मेडिकल कॉलेज को हम उच्चीकृत भी करने की योजना बना रहे हैं। शीघ्र ही आपके समक्ष आएंगे। इसमें बेड्स भी बढ़ाए जाएंगे और संसाधन भी बढ़ाएंगे। हर स्थिति में इसको हम बेहतर से बेहतर चिकित्सा का केंद्र बनाने जा रहे हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राज्य कर विभाग के अफसरों के साथ समीक्षा बैठक की। सीएम आवास पर यह बैठक हुई है। बैठक में मुख्य सचिव और प्रमुख सचिव गृह संजय प्रसाद समेत कई अफसर बैठक में शामिल रहे। बैठक में सीएम योगी ने अफसरों को कई निर्देश दिए हैं। सीएम योगी ने कहा कि फील्ड में तैनाती का आधार केवल परफॉर्मेंस होना चाहिए। फील्ड में वही अधिकारी तैनात हो जिनकी छवि साफ और लक्ष्य प्राप्ति के प्रति प्रतिबद्धता स्पष्ट हो। सीएम योगी ने कहा कि जीएसटी के नेक्स्ट जनरेशन रिफॉर्म से बाजार में तेजी है। आने वाले महीनों में सकारात्मक असर दिखेगा। मुख्यमंत्री ने निर्देश देते हुए कहा कि धनतेरस और दीपावली पर बेवजह छापेमारी या जांच से अधिकारी बचें। वरिष्ठ अधिकारी खुद बाजार में जाकर मार्केट मैपिंग करें और व्यापारियों से संवाद बढ़ाएं। समाजवादी पार्टी की नेता सुमैया राणा के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। लखनऊ की कैसरबाग कोतवाली में केस दर्ज किया गया है। सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने के आरोप में केस दर्ज हुआ है। सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए मुस्लिमों को भड़काने और बरगलाने का आरोप है। 28 सितंबर को सब इंस्पेक्टर सीमा यादव ने थाना कैसरबाग में केस दर्ज कराया। पुलिस मामले की जांच में जुटी हुई है। एफआईआर के मुताबिक सुमैया राणा ने सोशल मीडिया पर लिखा था, आई लव मोहम्मद का पोस्टर लेकर पूरा सैलाब आएगा। इसके लिए पुलिस चाहे तो अपनी बंदूकों के साथ तैयार रह सकती है। उधर पुलिस केस दर्ज होने के बाद सुमैया राणा ने इस पूरे मसले पर कहा कि सरकार एक तरफा काम करती है। मुझे न्यायपालिका पर पूरा भरोसा है। आजकल गोली खाने की बात की थी, किसी को मारने की बात नहीं की थी। गोली मारो वालों, बयान वालों को तो मंत्री पद दिया गया जिस सरकार में, और बड़े बड़े उनको तमाम ऐसे ओहदों पर फाइज किया गया। और लेकिन विपक्ष पे रहते हुए अगर हम ये कहते हैं कि हम जुल्म ज्यादती सहने को भी तैयार हैं, उनकी गोली भी खाने को तैयार हैं, उस पर मेरे ऊपर मुकदमा कर दिया जाता है एक महिला पर, तो इससे ज्यादा नाकाम और नाकारा तो मुझे लगता है कि सरकार का और कोई कृत्य हो नहीं सकता। और मुझे इस देश की न्यायपालिका पर पूरा भरोसा है। संभल में अवैध जींस वॉशिंग प्लांट पर छापेमारी की गई। सिटी मजिस्ट्रेट ने छापेमारी की कार्रवाई करके प्लांट बंद कराया। प्लांट का बिजली कनेक्शन कटवाया गया है। आरोप है कि गांव में बिना इजाजत के प्लांट चलाया जा रहा था। मौके से 10,000 जींस की पैंट बरामद की गई हैं। पूरा मामला संभल के गांव नाठेर का बताया जा रहा है। ये ग्राम नाठेर थाना रायसक्ती में सूचना मिली थी कि यहाँ एक वॉशिंग प्लांट अभी भी संचालित हो रहा है, जबकि संभल कस्बे में और उसके आसपास के लगभग 50 वॉशिंग प्लांटों को बंद कर दिया गया था जो अवैध रूप से चल रहे थे बिना अनुमति के। तो सूचना पर हम लोग यहाँ आए, ये भी यहाँ संचालित था वॉशिंग प्लांट, और लगभग 5 से 10 हज़ार के बीच यहाँ जींस भी मिली, और संचालक जो थे वो भी थे यहाँ पर। न कोई अनुमति थी यहाँ इनके पास, न ईटीपी प्लांट लगा है, न प्रदूषण की अनुमति। तो किसी तरह की परमिशन न होने के कारण इसको बंद कर दिया जा रहा है।
लखनऊ में फर्जी दस्तावेजों से होम लोन कराने वाले गिरोह का खुलासा हुआ है। एसटीएफ ने 2 आरोपियों को गिरफ्तार किया है। आरोपियों के पास से 5 मोबाइल, 7 एटीएम कार्ड, फर्जी दस्तावेज, फर्जी आधार कार्ड बरामद किया गया है। वहीं एसटीएफ ने अलग अलग लोगों के साइन किए हुए 28 चेक बरामद किए हैं। आरोपी बैंक मैनेजर को कमीशन देने के नाम पर लोगों से ठगी करते थे। बैंक लोन का फर्जी डिमांड ड्राफ्ट भी पीड़ितों को देते थे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राज्यपाल आनंदीबेन पटेल से शिष्टाचार मुलाकात की है। सीएम ने राज्यपाल आनंदीबेन पटेल को विवेकानंद और मोदी नाम की पुस्तक भेंट की है। राजभवन जाकर मुख्यमंत्री राज्यपाल से मिले हैं। तो विवेकानंद और मोदी पुस्तक भेंट की है और राज्यपाल से मुलाकात की है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने। यह तस्वीर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। विवेकानंद और मोदी पुस्तक भेंट की है, मुलाकात की है राज्यपाल के साथ। भोजपुरी स्टार पवन सिंह की पत्नी ज्योति सिंह उनके लखनऊ स्थित फ्लैट पर पहुंची हैं। ज्योति सिंह ने वहीं से सोशल मीडिया लाइव किया है। मौके पर पहुंची पुलिस से भी ज्योति सिंह उलझती दिखी हैं। बताया जा रहा है कि पवन सिंह के अपने पत्नी ज्योति से रिश्ते ठीक नहीं चल रहे हैं। हालांकि इस दौरान पवन सिंह वहां पर मौजूद नहीं थे। एहतियात के तौर पर पुलिस वहां पर पहुंची थी। लखनऊ के थाना सुशांत गोल्फ सिटी इलाके में पवन सिंह का फ्लैट है। ये लोग पता नहीं किस बेसिस पे आ रहे हैं। लोग बार बार हमको ले जाने के लिए थाने में भैया। हाँ। नहीं ले जाए जा रहे, आप चले स्वयं चले। हाँ, और नहीं तो भैया जो एसएचओ है वो हमको धमकी दे रहे हैं कि झूठ मूठ का आपके नाम पे एफआईआर काट देंगे। मेरे पास रिकॉर्डिंग है भैया, सारा वीडियो बना के हम रखे हैं। हाँ, पता नहीं किस बात का है। हम अपने पति के घर नहीं, हम अपने पति के घर आए हैं। इस बात पे एफआईआर हो रहा है भैया हम पे। पागल कर दिए ये लोग हमको। हेलो, हाँ भैया, ये बात करिए आप लोग। ये हमारे लॉयर हैं, आप बात करिए। बात कर लिया, बात करिए भैया आप लोग। आप इंस्पेक्टर साहब से बात करेंगे भाई। हम कोई गुनाह किए हैं? हम आपसे ये कह ही नहीं रहे। हाँ, तो फिर आपसे बस हम इतना सिखाया जा रहा है कि एक बार आप बात ऐसा तो नहीं आप भी तो हमारे लॉयर से बात करिए। तो बात तो की ना सर ने, कितनी बार वही बात की जाए। आपसे एक ही बार तो कहा जा रहा है। हाँ, स्पीकर ऑन है भैया, स्पीकर ऑन है। मैडम क्या प्रॉब्लम है जरा बताना मेरे को। सर बात करिए। हेलो, बताइए, इनको प्रॉब्लम बताइए। इसके कोई आज आप लोगों